जब मुझे कहना है कि लाइट चालू कर दो तो मैं कहता हूँ टर्न ऑन द लाइट। जब मुझे कहना है कि लाइट बंद कर दो तो मैं बोलता हूँ टर्न ऑफ द लाइट। लेकिन जब लाइट चालू करने के बाद भी नहीं चलती है तो मैं कहता हूँ कि लाइट नहीं चल रही है। इसी चीज़ को इंग्लिश में बोला जाता है द लाइट वॉन्ट टर्न ऑन। ये जो वॉन्ट का यूज़ किया है ये लाइट में खराबी को शो करता है। तो जब भी अगर लाइट नहीं जलती है तो आप बोल सकते हो द लाइट वॉन्ट टर्न ऑन। थैंक यू।